इंफ्रारेड इंडक्शन, इस पे सभी टाइप के बर्तन काम करते हैं। इसे हमें रिपेयर करना है। देखेंगे यहाँ पे इसके प्रिंट जले हुए हैं, तो हम इसको सोल्डिंग करके फिर सही कर सकते हैं। अगर बस उतना ही प्रॉब्लम हो तो सबसे पहले बिल्कुल अच्छे से इसको हम क्लीन कर लेंगे। देखेंगे तो मार्केट में इसमें का न्यू पीस भी अवेलेबल होता है। तो यहाँ पे सोल्डिंग करने के बाद देखेंगे यहाँ पे ऑन भी होने लगा, यानी ये काम करने लगा है। तो ठीक है, सेम उसी जगह हम प्रिंट को दोबारा सोल्डिंग किए। यहाँ पे देखेंगे ऑन ऑफ करेंगे, ऑन करके इसको हम चेक करेंगे। इस पे सभी बर्तन काम करते हैं। इसके मदरबोर्ड काफ़ी सस्ता होता है, लगभग 300 से 350 रुपये का इजीली मिल जाता है। इसे बोलते हैं इंफ्रारेड। देखेंगे पेपर रखते ही बस कुछ ही टाइम के अंदर ही आग इस पे पकड़ लिया, यानी बहुत तेज हीट होता है। तो फॉलो